हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। दिस इज एनफ जैद, यू आर नाउ वाचिंग प्रो ब्लू 15। आई होप सभी अच्छे हो गए एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग्स। तो गाइस आज होने वाली है नाइट हाइपर राइडिंग। भाई नाइट में तो कुछ नहीं दिख रहा, ऊपर खोल लेता हूँ। आज है हमारे साथ अमान भाई और आज होने वाली है रात में हाइपर राइडिंग। तो गाइस थोड़ी सी विंड आएगी क्योंकि ऐसा है ना, रात में नाइट वाला वाइजर दिखता नहीं है भाई बिल्कुल कुछ भी। आज होने वाली है कुछ ज़बरदस्त हाइपर राइडिंग, R1 वर्सेस MT। क्या ही मजा आ रहा। ओ भाई साहब, अब चमक रही है अपनी भी। बहुत टाइम हो गया मान भाई को कटिंग दिखाए हुए। भाई जिसको भी कटिंग देखनी है मेरी, अमान भाई के चैनल पे जाना, अमान राइडर। भाई बैक साइड से अपना भी व्यू आएगा। भाई क्या जबरदस्त निकाली है भाई ने। अब देखो भाई साहब क्या ही हाइपर राइडिंग और कटिंग होती है। तो अमान भाई का गाइस थोड़ा सा मीटर में प्रॉब्लम है, तो उन्हें दिखना चाहिए कितने किलोमीटर पर आवर चल रही है उनकी। तो अब उन्होंने फ़ोन लगाया ताकि किलोमीटर दिखे और अब हम चलाएंगे ज़बरदस्त। बहत्तर 70 65 66। भाई नहीं इंडिकेटर मत दे। भाई अभी मजा आएगा गाइस। लीनिंग भी आगे लीन करेंगे फुल दबा के। गाइस मजा आ रहा है ना, मुझे तो भाई बहुत मजा आ रहा, बोलने का मन नहीं कर रहा।
ये बहुत गंदा कट है यार। मोड़ते ही भाई इधर से भी गाड़ी आ रही होती है। चाप भाई BMW वाला भी आ गया अब तो। भाई साहब गाइस टनल की आवाज़ सुनवाते हैं। भाई क्या लीनिंग चल रही है अपनी। भाई क्या व्यू है। भाई क्या भपका है यहाँ पे। भाई अंदर बहुत जबरदस्त आवाज गूंज रही थी। प्यार आ गया भाई प्यार। लेकिन मज़ा आ गया आज तो वीडियो कैसी लगी गाइस, आई होप अच्छी लगी होगी। तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मुझे नहीं पता वो रेड बटन दब जाना चाहिए यार, थोड़ा सा सब्सक्राइब कर लेना और थोड़ी सी मोहब्बत दिखा देना। तो चलते हैं, बाय बाय। और नेक्स्ट व्लॉग का इंतज़ार करना गाइस, मस्त मस्त आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।